أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليه وآله وبارك وسلم السلام عليكم جناب مجھے بتائیے گا آواز سکرین اور کیمرا کلیئر ہے زوم کے اوپر ایک لمٹ ہوتی ہے کہ آپ 100 سے اوپر اٹینڈیز نہیں بلا سکتے اور الحمدللہ اس وقت ہمارا لائسنس وہ ویبینار کا جو 500 والا ہے وہ بھی فل ہو چکا ہے تقریباً آخری کی کوئی 7-8 سلاٹس پڑنے گئے اس لیے فیصلہ یہ ہوا کہ ہم زوم پہ نہیں جائیں گے ہم اس کو گو ٹو ویبینار پہ رکھیں گے اور آپ کے پاس یہ آپشن ہوگی کہ آپ وائس کے اوپر تو نہیں مگر ٹائپ کر کے مجھے اپنا جو بھی سوال ہے وہ بھیج سکتے ہو جی اب مجھے بتائیے گا کہ آپ کو اسکرین میں نظر آ گئی ہے اسکرین بھی کلیئر ہے ڈن ہو گیا اگر آپ کو وائس میں تھوڑا بہت ایشو آ رہا ہے اگر کسی بچے کو شکل نظر نہیں آ رہی کسی بچے کو کوسچنس میں ایشو آ رہا ہے تو وہ اپنے آپ کو ذرا ڈراپ ان کر لے شاید ایشو آپ کا ریزالو ہو جائے کیونکہ میرے اینڈ سے کوئی مسئلہ کوئی پرابلم نہیں کہانی کو شروع کرتے ہیں اور اس سے پہلے ہم لوگوں نے سیٹرڈے والے دن ایک اورینٹیشن کور کی تھی جس میں ہم لوگوں نے اس پیپر میں کیا مسئلے مسائل ہیں اس کے اوپر بات کی تھی سمجھا تھا کہ یہ پیپر کیا ہے اس میں کیا ایمبیگوٹیز ہیں کون سے چیپٹر لاجیکل ہیں کون سے چیپٹر کرامنگ بیسڈ ہیں آئی کیپ کا فیورٹ ایریا کون سا ہے آئی کیپ کن ایریاز کو زیادہ ٹارگٹ کرتا ہے گریڈ کیا ہے کیا آئی کیپ اپنی گریڈ کو فالو کرتا ہے یا نہیں کرتا تو یہ بہت ساری باتیں ہم لوگوں نے سیٹرڈے والی کلاس میں جس میں ہم نے کوئی کانٹینٹ نہیں پڑھا تھا ہم نے ایک پلاننگ ایک انٹروڈکشن ایک انڈکشن فیز کور کیا تھا جس کا مقصد یہ تھا کہ ہر آنے والی کلاس یعنی کہ آج کی کلاس سے پہلے جو ایشوز ہیں جو پرابلمز ہیں جو مسئلے مسائل ہیں وہ ہم اس سے پہلے ریزالو کر لیں تاکہ جب سے ہماری ایک پراپر ایک فارمل کلاس شروع ہو ہمیں کوئی اور مصیبت نہ دیٹ بینگ ڈن اگر اورینٹیشن سے کوئی سوال ہے کوئی پرابلم ہے تو مجھے بتائیں اور ایک بات نوٹ کر لیں کلاس ہماری 7:45 پہ اسٹارٹ ہوگی کیونکہ اس سے بالکل پہلے ایکسپریس بیچ ختم ہوتا ہے 7:30 پہ بی لاء کا وہ بھی ختم ہوتے ہوتے 35 سے 40 ہو جاتے ہیں تو ہم آفیشیل ٹائم تو 7:30 ہے مگر نماز بھی ہے تو نماز وغیرہ کا مارجن رکھ کے اب ہم اس کو 45 پہ جوائن کریں گے کیونکہ ابھی بھی بچے ہمیں جوائن کر رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ 45 ٹائم جو ہے وہ سوٹ کر رہا ہے اچھا جناب لیٹ می یہ بات لے ایک کمنٹ آیا سر پلیز 7:50 کر لیں ایک کمنٹ آیا کہ سر کیا کر لیں 7:50 کر لیں سر 7:45 یا 7:50 کیا آپ 5 منٹ کے بعد جوائن کر لیں ہم نے 5 منٹ میں کوئی اسٹینڈرڈ تو ختم کر نہیں لیا ہوگا سر آپ کی وائس بہت لو آ رہی ہے وائس لو آ رہی ہے تو شاید آپ کے جو ہینڈ فری ہیں جو آپ کے ہینڈ فری ہیں وہ تھوڑے سے اگر اچھے والے یوز کر لیں تو شاید آواز کیونکہ اسی وائس کے ساتھ میں نے بھی کلاس بی لو کی ختم کی ہے جی سر کیمرا لیگ کر رہا ہے آپ کا نہیں میرے سامنے بھی ایک سسٹم ہے ایک بھائی یہاں بیٹھ کے موبائل سے لاگ ان ہے ایک بھائی وہ لیپ ٹاپ سے لاگ ان ہوئے ہوئے ہیں تو کہیں اور مسئلہ نہیں ہے وائس بھی ٹھیک ہے سر نوٹس والی اسکرین بلیک شو رہی ہے آپ کے پاس بھی نہیں میرے پاس تو بلیک نہیں ہے آپ ایک دفعہ ری لاگ ان کریں میرے پاس سب کچھ سیٹ آ رہا ہے سپر چلے جی شروع کرتے ہیں بہت ساری باتیں ہو گئی ہیں کانٹینٹ پہ آتے ہیں
सर क्या मेरा क्वेश्चन आपको शो हो रहा है? जी उमर भाई यही तो पढ़ के आपको बता रहा हूं। ओके चैप्टर वन, चैप्टर वन क्या है सर? चैप्टर वन इज ऑल अबाउट बेसिक्स। चैप्टर वन इज ऑल अबाउट बेसिक्स। चैप्टर वन बहुत मजे मजे की बातें करता है। ऑडिट क्या है, अश्योरेंस क्या है, ऑडिट के फायदे क्या होते हैं, ऑडिट के आने के क्या क्या डिसएडवांटेजेस हैं, फिर कुछ स्पेसिफिक टर्मिनोलॉजी के ऊपर बात करेगा, मटीरियलिटी किसे कहते हैं, स्केप्टिसिज्म क्या है, तो इस तरह की कुछ बातें चैप्टर वन आपकी बेस बनाने की कोशिश करते हैं। अब मेरे लिए आप एक ऐसे बच्चे हैं जो कि बिल्कुल ऑडिट फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं, तो हो सकता है कि मैं कुछ बहुत बेसिक बातें करूं जो आपको शायद बुरी लग रही हो, आप नाक मुंह मरोड़ेंगे यार सर को क्या हो गया, मगर मेरी मजबूरी है मुझे करनी, क्योंकि मैं जब तक आपको जीरो पे क्लासिफाई नहीं करूंगा तो मैं हर बंदे का जो दिमागी लेवल है उसको मैच तो नहीं कर सकता, तो मुझे आपको जीरो से उठा, ठीक है? रिकॉर्डिंग अवेलेबल नहीं होगी, सिर्फ आज के दिन की और कल के दिन की है, उसके बाद से कोई रिकॉर्डिंग नहीं है अल्लाह के आपने पेड लिया हो। अच्छा जनाब, सबसे पहले बात करती है किताब ऑडिट की कि ऑडिट है क्या। मुझे आप लोग बताएं क्या है ये ऑडिट, क्यों है ये ऑडिट, क्यों होता है ये ऑडिट? नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, चैप्टर को स्किप नहीं करना, अभी जब हम करेंगे ना पॉसिबल आपके 14 दबक रोशन होंगे। हाँ जी, हम लोग ऑडिट क्यों करते हैं, क्यों ऑडिट किया जाता है, क्या रीजन है, ऑडिट है क्या, एक कंपनी क्यों करती है ऑडिट, क्या बेस है इसकी, सर ताकि चेक हो सके आपके जो भी जवाब है मैं सासल पढ़ रहा हूं, ताकि कंफर्म किया जा सके कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स एफिशिएंट वे में बनी है और कॉम्प्रोमाइज नहीं हुई, ठीक है, ताकि ट्रू एंड फेयरनेस चेक की जा सके, कॉन्फिडेंस देखा जा सके, रिक्वायर्ड बाय लॉ है इसलिए होता है, सारे आपके जवाब पढ़ रहा हूँ, हम लोग ये चेक कर सके कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में कोई गलती नहीं है, कोई मिसस्टेटमेंट नहीं है, ताकि रिलायबिलिटी देखी जा सके, जो शेयर होल्डर्स तक फाइनेंशियल पहुंच रही है वो ट्रू एंड फेयर होनी चाहिए, अकाउंटेबिलिटी बरकरार रखी जा सके, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को चेक करें ताकि शेयर होल्डर्स को क्लियर व्यू मिले, बेहतरीन बातें कर रहे हैं आप लोग, तो छावे आप लोग। सर ऑडिट जो हमारी किताब का नाम है ना, किताब अगर आप देखें तो किताब का नाम क्या है, ऑडिट एंड अश्योरेंस, ये दो वर्ड्स हैं, टू वर्ड्स, अश्योरेंस इज मोर ऑफ अ जेनेरिक वर्ड, ये एक जनरल वर्ड है जिसका मतलब है किसी को तसल्ली देना, किसी को तसल्ली प्रोवाइड करना, किसी को गारंटी देना, किसी को हौसला देना, किसी को हिम्मत देना कि भाई फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स या कोई भी और चीज जिसका हमने अश्योरेंस किया है, जिसकी हमने अश्योरेंस सर्विस दी है वो ठीक बनेगी, तसल्ली दे दी है। मैं एक आपको मिसाल दूंगा, आप लोग जाते हैं एक होटल में और होटल में जाके खाना मंगवाते हैं, खाना खाने के बाद जब बिल आता है तो क्या आप बिल की अमाउंट चेक किए बिना, उसको रिकैलकुलेट किए बिना क्या पेमेंट कर देते हैं? वेटर ने बताया सर आपका बने 5,530 रुपए, तो क्या आप फौरन से जेब से पैसे निकाल के पेमेंट कर देंगे या एक नजर उस वेटर को बोलेंगे कि भाई जरा मुझे बिल दिखाना, मैं एक दफा चेक कर लूं, मुझे बिल दिखाना, क्या मैं एक दफा कंफर्म कर लूं कि वाकई में इतने पैसे बनते भी हैं या नहीं बनते? आप उस बिल पे क्या हासिल कर रहे हैं, अश्योरेंस हासिल कर। मुझे कॉलेज वाले कहते हैं कि सर आपने आके चेक करना है कि जो हमारा आईटी का सेटअप है क्या वो सही से क्लासेस को रिकॉर्ड कर रहा है या नहीं कर रहा, तो मैं जाऊंगा
और जाके उनका आईटी का सेटअप देखूंगा और फिर उनको रिपोर्ट दूंगा कि क्या तुम्हारा आईटी का सेटअप ठीक से लेक्चर्स रिकॉर्ड कर रहा है या नहीं कर रहा। तो ये भी क्या है, अश्योरेंस प्रोवाइड करना। ये जो आपके लेफ्ट राइट दो फरिश्ते बैठे हुए हैं, एक आपके पॉजिटिव्स नोट कर रहे हैं, एक आपके नेगेटिव्स नोट कर रहा है, ये भी तो अपनी अश्योरेंस रिपोर्ट देंगे। तो क्या जजमेंट डे जो क्यामत का दिन है, उस दिन आपको आपके हाथ में एक अदद अश्योरेंस रिपोर्ट पकड़ाई जाएगी या नहीं बताएं? उस दिन आपके हाथ में एक अदद अश्योरेंस रिपोर्ट आएगी जिसमें फैसला किया जाएगा कि आपकी परफॉर्मेंस ट्रू एंड फेयर है या नहीं। अगर तो परफॉर्मेंस ट्रू एंड फेयर हो गई तो कहां जाएंगे, जन्नत में। परफॉर्मेंस अगर ट्रू एंड फेयर ना हुई तो कहां जाएंगे, किधर जाएंगे, आपको नहीं बताएगा। दोस्तों के वो नीचे वाले तहखाने में भेजेंगे। तो ये भी तो एक ऑडिट है, ये भी तो एक अश्योरेंस सर्विस है। तो सर अश्योरेंस एक जेनेरिक वर्ड है, किसी भी चीज को चेक करना, किसी भी चीज को इवेल्युएट करना, किसी भी चीज को इंस्पेक्ट करना, किसी भी चीज को वेरीफाई करना, किसी भी चीज के ऊपर ये कहना कि ये ठीक बनी है या नहीं बनी, दिस इज कॉल्ड अश्योरेंस। बट अगर मैं स्पेसिफिक होके बात करूं और फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की अश्योरेंस की बात करूं, तो लॉ ने उसको एक अलग से नाम दे दिया है। और वो अलग नाम क्या है, वो अलग नाम है ऑडिट। वो अलग नाम क्या है, ऑडिट। तो अगर मैं स्पेसिफिक टू फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हो जाऊं, इट इज ऑडिट। और अगर मैं जेनेरिक वे में बात करूं तो इट इज कॉल्ड अश्योरेंस। अच्छा ऑडिट, अब चूंकि ये ताल्लुक इसका अकाउंट से है, तो बेसिक डेफिनेशन क्या है, बेसिक मीनिंग क्या है, कि ऑडिट अकाउंट्स को चेक करने का दूसरा नाम। यानी कि अकाउंट्स कौन बनाएगा, कंपनी की मैनेजमेंट। इनके बने हुए अकाउंट्स को ऑडिटर आके क्या करेगा, चेक करेगा, इवैल्यूएट करेगा, इंस्पेक्ट करेगा और इसमें से एरर्स, मिसस्टेटमेंट्स, फ्रॉड एक्सेट्रा ढूंढने की कोशिश करेगा। अगर मिल जाए तो वो मैनेजमेंट के पास जाके कहेगा कि भाई इसको ठीक कर दें। तो मैनेजमेंट अगर तो ठीक कर देगी तो हम एक साफ रिपोर्ट दे देंगे। हम क्या दे देंगे, एक अदद साफ रिपोर्ट दे देंगे। और अगर मैनेजमेंट ठीक नहीं करती तो हम ऑडिट रिपोर्ट क्या कर देंगे, खराब कर देंगे। तो ऑडिट बेसिकली क्या है, एक ऑफिशियल एग्जामिनेशन ऑफ द अकाउंट्स ऑफ एन एंटिटी। अब एंटिटी क्या है, any type of business, entity is any type of business। अच्छा जी, अब थोड़ा सा अगर मैं इसका एडवांस वर्जन लेकर आऊं तो एक ऑडिट का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, क्या है एक ऑडिट कंपनी क्यों कराती है, उसका स्कोप क्या है। इसलिए करवाया जाता है ताकि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के ऊपर हम क्या हासिल करें, एक अदद ओपिनियन हासिल करें। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के ऊपर हम लोग एक अदद ओपिनियन हासिल कर लें। वो ओपिनियन क्या है कि क्या ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, क्या ये एफएस अकाउंटिंग फ्रेमवर्क के मुताबिक बना है या नहीं बना, क्या ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स अकाउंटिंग फ्रेमवर्क के मुताबिक बनी है या नहीं बनी। याद है, क्लियर है?
यहां तक ऑल ओके, आगे चले। चल तो अब बेसिकली हुआ क्या, आप लोगों ने ऑडिट के पेपर के साथ साथ या इससे पहले कहीं पढ़ा होगा इंट्रो टू अकाउंट्स, ये पढ़ा है? कहां पढ़ा है, पीआरसी में, एएफसी में या कैफ में, कहां पे पढ़ के आए हैं? पीआरसी में पढ़ा, इंट्रो में पढ़ा या कैफ में पढ़ा है इंट्रो टू अकाउंट्स? भाई सॉरी, मैं 2x पे तो नहीं स्पीडली चल सकता, बर्दाश्त करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि मैंने एक एक कॉन्सेप्ट कवर करवाना, अगर आपको बहुत जल्दी है तो फिर ये क्लास आपके लिए नहीं। अच्छा जी, तो एक आ गया इंट्रो टू अकाउंट्स, फिर आप लोगों ने पढ़ा होगा फाइनेंशियल रिपोर्टिंग 1, और उसके बाद आपने पढ़ा होगा फाइनेंशियल रिपोर्टिंग 2। सर जिस वक्त आप ये तीनों पेपर्स पढ़ रहे थे ना, उस वक्त आप यूं समझ लें कि आप कंपनी की मैनेजमेंट थे। आप कंपनी की उस वक्त क्या रोल प्ले कर रहे थे, आप मैनेजमेंट बने हुए थे, क्योंकि आप अकाउंट्स बना रहे थे या अकाउंट्स बनाना सीख रहे थे। और अब जब आपने ये अकाउंट्स बनाना सीख लिए हैं, तो अब आप आ गए हैं कहां पे, कैफ 8 में। कैफ 8 का स्कोप क्या है, ऑडिट करना। अब एक कौन से अकाउंट्स किसको ऑडिट करूं, जो आपने ऊपर FAR 1, FAR 2 और इंट्रो में अकाउंट्स बनाना सीखे। तो ऑडिट का स्कोप क्या है, वो अकाउंट्स जो कि आपने इंट्रो में, FAR 1 में, FAR 2 में बनाना सीखे हैं, दैट इज ऑडिट का स्कोप। फिर ये अकाउंट्स जो आपने बनाना सीखे हैं किसी फ्रेमवर्क के मुताबिक सीखे होंगे, तो वो फ्रेमवर्क क्या है, वो फ्रेमवर्क है IAS, वो फ्रेमवर्क है IFRS। जिस तरह प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट आपने सीखा IAS 16 के अंदर, इंपेयरमेंट आपने सीखी IAS 36 में, इसी तरह लीज आपने सीखा होगा IFRS 16 में, रेवेन्यू सीखा होगा IFRS 15 में। तो ये क्या है आपका, ये है आपका एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, और इसके मुताबिक जो अकाउंट्स मैनेजमेंट ने बनाए हैं, एक ऑडिटर भाई आएगा, उसको वेरीफाई करेगा, वेरीफाई करने के बाद क्या देगा, एक अदद ओपिनियन देगा, जो के ये साबित करेगी कि तुम्हारे अकाउंट्स सच्चे बने हैं, खरे बने हैं या नहीं बने। यहां तक कोई सवाल, इस पूरी स्लाइड पे कोई सवाल? मेरे लिए इस वक्त आप सब बराबर हैं, मेरी तरफ से आपने कोई कुछ भी नहीं पढ़ा, मेरी तरफ से आपने सब कुछ पढ़ा हुआ है, मगर मुझे आपको बेस से उठाना है। यहां तक क्लियर है? चले आगे चलते हैं। सर ऑडिट में ना ये तीन टर्मिनोलॉजीज बहुत फ्रीक्वेंटली यूज होती हैं, एक है स्टीवर्डशिप, एक है एजेंसी और एक है अकाउंटेबिलिटी। इन तीनों को समझते हैं वन बाय वन। अभी हम ऑडिट पढ़ रहे हैं, अभी हमने अश्योरेंस की बात नहीं की, सिर्फ हमने अश्योरेंस का वर्ड देखा था, अब उसके ऊपर तसल्ली से बात होगी। सर स्टीवर्ड, स्टीवर्ड कहते हैं वो बंदा जो के ड्राइवर है, वो बंदा जो के एंटिटी चला रहा है। क्या कंपनी ऑडिटर चलाते हैं? नहीं, कंपनी को चलाने वाला कौन है, कंपनी के डायरेक्टर्स। ये वो लोग होते हैं जिन्होंने कंपनी के एसेट्स को संभालना है, ये वो लोग हैं जिन्होंने कंपनी के एसेट्स को कंपनी के बेटरमेंट के लिए इस्तेमाल करना है, ये वो लोग हैं जो किसको अकाउंटेबल है, शेयर होल्डर्स। ये लोग किसको अकाउंटेबल है, कंपनी के शेयर होल्डर्स को अकाउंटेबल, क्योंकि डायरेक्टर्स के पास पैसा किसका है, शेयर होल्डर्स का,
शेयर होल्डर्स ने अपने अंदर में से कुछ लोगों को नामजद करके कुर्सियों में भेज दिया है और अब जाके वो कंपनी के एसेट्स भी संभाल रहे हैं, कंपनी की लाइबिलिटीज भी देख रहे हैं और कंपनी के कैश एंड बैलेंसेस को भी मैनेज कर रहे हैं. अल्टीमेटली दे आर द पर्सन्स हु आर अकाउंटेबल टू शेयर होल्डर्स. यहाँ पर लिखने दें मुझे तो सर, डायरेक्टर्स आर accountable to shareholders. Directors are accountable to shareholders. इसी तरह जो कंपनी की मैनेजमेंट है वो किसको अकाउंटेबल होगी, जरा सोच के बताइएगा. कंपनी की मैनेजमेंट किसको अकाउंटेबल है? कंपनी की मैनेजमेंट इंक्लूडिंग डायरेक्टर, इंक्लूडिंग सीईओ, चले इस तरह कर लेते हैं, दोस्त चार्ज विद गवर्नेंस किसको अकाउंटेबल है? अपने शेयर होल्डर्स, अपने शेयर होल्डर्स को अकाउंटेबल. एक ऑडिटर मुझे बताइए मैनेजमेंट लेकर आती है या शेयर होल्डर लेकर आते हैं? ऑडिटर को अपॉइंट कौन करता है, मैनेजमेंट या शेयर होल्डर्स? शेयर होल्डर्स. तो ऑडिटर किसको अकाउंटेबल होगा? शेयर होल्डर्स को. तो ये बात हमें समझ आई. फिर जब हम ये कहते हैं कि शेयर होल्डर्स ने डायरेक्टर्स को पैसे दिए और कहा है कि हमारे बिहाफ पे काम करो, तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि शेयर होल्डर्स प्रिंसिपल है, डायरेक्टर्स उनके एजेंट है और ये मिलके काम कर रहे हैं किसके लिए? थर्ड पार्टी के लिए. और थर्ड पार्टी क्या है? शेयर होल्डर्स. क्या मेरा या जनरल पब्लिक? तो क्या मेरी स्टेटमेंट गलत तो नहीं है? क्या मेरी ये स्टेटमेंट ठीक है? क्या मेरी स्टेटमेंट ठीक है? भाई मैंने ये कहा है कि शेयर होल्डर्स ने पैसा दिया हुआ किसको? डायरेक्टर्स को. और शेयर होल्डर ने कहा है कि ये पकड़ो पैसा, तुमने कंपनी चलानी है. तो टेक्निकली शेयर होल्डर प्रिंसिपल बन गया और डायरेक्टर उसका एजेंट बन गया. और यहां पे प्रिंसिपल ऑफ एजेंसी हमें नजर आ रहा है. अब प्रिंसिपल के लिए काम कौन कर रहा है? डायरेक्टर. और किसके बेनिफिट के लिए काम हो रहा होगा? बाकी शेयर होल्डर्स के लिए या जनरल पब्लिक के लिए? इसी तरह शेयर होल्डर्स के पास क्या स्किल है कि वो अकाउंट्स को वेरीफाई कर सके? क्या इनके पास ये स्किल है कि वो अकाउंट्स का वेरीफाई कर सके? नहीं. तो वो कौन से एजेंट को भेजेगा जिसका काम ये होगा कि वो दूसरे एजेंट के पास जाके वेरीफाई करे? तो शेयर होल्डर के दो एजेंट है. एक कौन है? ऑडिटर. और दूसरा कौन है? कंपनी की मैनेजमेंट या कंपनी के डायरेक्टर्स. तो एक एजेंट जाएगा दूसरे एजेंट की परफॉर्मेंस को वेरीफाई करने के. एक एजेंट का काम क्या है कि वो जाके दूसरे एजेंट की परफॉर्मेंस को वेरीफाई करे. तो अब जरा मुझे बताइए शेयर होल्डर के कितने एजेंट्स हैं? क्या एक ही है? नहीं, दो हैं. एक ऑडिटर जिसका काम क्या है? वेरीफाई करना. और एक डायरेक्टर्स जिनका काम क्या है? कंपनी को चलाना. यहां तक क्लियर है? क्या मैं ये कह सकता हूं कि ऑडिट हो या अश्योरेंस सर्विस हो, कुछ भी हो, कम से कम तीन पार्टीज होनी चाहिए. एक ऑडिटर होता है, एक कंपनी की मैनेजमेंट होती है और तीसरी पार्टी शेयर होल्डर या
intended users ya general public ya stakeholders jinke liye company kaam kar rahi hai aur company ki performance ko kaun verify kar raha hai auditor to verify kar raha hai aur performance verify karne ke liye wo kya demand karega financial statements ye financial statements kiske against check ki jayengi financial reporting framework jo ke pakistan mein kya hai applicable pakistan mein applicable kaun se zara mujhe batana pasand karenge kaun se financial reporting frameworks pakistan mein applicable hai ias ifrs और कोई तो एक बता दे कंपनीज एक्ट के दो स्केड्यूल है कंपनीज एक्ट के दो स्केड्यूल बता सकते हैं वो दो स्केड्यूल्स कौन से हैं फोर्थ एंड फिफ्थ स्केड्यूल फोर्थ एंड फिफ्थ स्केड्यूल अब फोर्थ कहां इस्तेमाल होना है फिफ्थ कहां इस्तेमाल होना है वो बात की बात है मगर यहां तक क्लियर है यहां तक अगर आपको क्लियर है तो मुझे वेरी गुड और ओके लिख दें फिर मैं आगे चलूं ताकि मैं आपकी तरफ से एक एब्सोल्यूट अश्योरेंस ले सकूं सर मैनेजमेंट में और दूसरा विद गवर्नेंस में क्या फर्क है मैनेजमेंट कहते हैं मिड लेवल स्टाफ टू लोअर लेवल स्टाफ और दूसरा विद गवर्नेंस इज डायरेक्टर सीएफओ डिपार्टमेंटल हेड्स वो लोग कवर होते हैं ठीक है जी ओके बॉस भी लिखा गया सर अगर तो आपको एक अच्छा एक ईमानदार ऑडिटर चाहिए तो उसके लिए उसको क्या होना पड़ेगा या उसको क्या मेक श्योर करनी होगी अपनी इंडिपेंडेंस उसको मेक श्योर करनी होगी सर ये इंडिपेंडेंस कैसे मेक श्योर कर सकता है कैसे करेगा कैसे करेगा जरा बताना पसंद करेंगे पहले मैं लिखने वाला था मैंने कहा नहीं आपसे पूछता कैसे करेगा इंश्योर कैसे यकीन दिलाए कि वो इंडिपेंडेंट है कैसे यकीन दिलाए एक तो उसको अपॉइंट कौन करे एक पहली शर्त क्या है अपॉइंट कौन करे शेयर होल्डर्स अच्छा दूसरी शर्त क्या है दूसरी शर्त क्या हो सकती है कंपनी से उसका कोई ताल्लुक ना हो रिलेटेड पार्टी नहीं होनी चाहिए रिलेटेड पार्टी नहीं होनी चाहिए मैनेजमेंट के इन्फ्लुएंस में ना आए मैनेजमेंट के इन्फ्लुएंस में ना आए कंपनी का पुराना एम्प्लॉयर ना हो कंपनी में ज्यादा देर तक उसने काम ना किया हो वो ऑब्जेक्टिविटी रखता हो यानी कि अपने मकसद से काम रखता हो वो कंपनी का राजदान ना हो और इसके अलावा कोड ऑफ एथिक्स हमें हेल्प करते हैं कि हम उसकी इंडिपेंडेंस को बरकरार रख सके अब कोड ऑफ एथिक्स क्या बात करते हैं फेमिलियरिटी सेल्फ इंटरेस्ट ये वो ऑब्जेक्टिविटी फला फला ये जब हम लोग जाएंगे कोड ऑफ एथिक्स में तो उसके वक्त उस वक्त बात करेंगे अभी चीजें मिक्स नहीं करते अभी हम स्ट्रीमलाइन लेके हो रहे हैं अच्छा तो इंडिपेंडेंस वाली बात समझ आएगी सर ये ट्रू एंड फेयर किसे कहते हैं व्हाट इज ट्रू एंड फेयर ये ट्रू एंड फेयर क्या है ये दो वर्ड्स है ना ट्रू और फेयर ट्रू किसे कहेंगे ट्रू ट्रू कहते हैं जिसमें कोई एरर ना हो विदाउट एनी एरर और फेयर किसे कहते हैं फेयर क्या होगा What is fair? Without any
biasness, without any biasness. चले मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं, मुझे आपने बताना. कंपनी के पास एक गाड़ी है, उस गाड़ी की वैल्यू है 8 लाख, कैरिंग वैल्यू आ रही है. ईयर एंड पे इन्होंने इस 8 लाख की अमाउंट को करंट एसेट्स में क्लासिफाई कर दिया. क्या ये ट्रू और फेयर? किसको खराब कर रही है? क्या ये ट्रू नहीं है या ये फेयर नहीं है? क्या ये ट्रू नहीं है या ये फेयर नहीं है? ये फेयर नहीं. अगर गाड़ी को नॉन करंट एसेट की बजाय कहां क्लासिफाई किया है? करंट एसेट्स में. इसका मतलब है कि उन्होंने फेयरनेस खराब कर दिया. फेयर क्या होता? कि वो नॉन करंट एसेट में क्लासिफाई होती नजर आ रही. अगर यही गाड़ी है नॉन करंट एसेट में आ रही है, मगर 8 लाख के बजाय कंपनी ने इसको 9 लाख पे रिकॉर्ड करा हुआ है, तो अब ये फेयर तो है क्योंकि अब आ कहां पे रही है? नॉन करंट में. मगर क्या अब ये ट्रू वैल्यू दिखा रही है? क्या वाकई में अब इस गाड़ी की वैल्यू 9 लाख है? क्या ये ट्रू है? नहीं. इन्होंने गाड़ी को क्या कर दिया है? ओवरस्टेट कर दिया. इन्होंने गाड़ी को क्या कर दिया भाई? बढ़ा दिया है एसेट की वैल्यू को, जंप कर दिया है. और पीछे कोई रीवैल्यूएशन भी नहीं है. क्या मैं ये कह सकता हूं कि इट इज अ मिसस्टेटमेंट? क्या ये एक खराब बात है? क्या ये एक मिसस्टेटमेंट है? देखो ना, गाड़ी जिसकी वैल्यू 8 लाख, कितने की आ रही है? 9 लाख की. इट मींस के मिसस्टेटेड फिगर है. इट मींस के मिसस्टेटेड फिगर है. अच्छा, वही गाड़ी हो, उस गाड़ी का डिस्क्लोजर नहीं आ रहा, तो ट्रूनेस आउट किया या फेयरनेस आउट की है? अगर गाड़ी का डिस्क्लोजर मेंशन नहीं किया, तो ट्रूनेस से गया हूं या फेयरनेस से गया हूं? क्या चीज मेरी आउट हो रही है? फेयरनेस आउट हो रही है. क्या चीज आउट हो रही है? फेयरनेस आउट हो रही है. इसका मतलब है कि ये भी किस में रिजल्ट करेगी? इससे भी क्या होगा? इससे भी क्या होगा? मिसस्टेटमेंट आ रही है इससे भी. इज दिस अ मिसस्टेटमेंट ऑल्सो? तो मिसस्टेटमेंट अगर ट्रूनेस नहीं है तो भी आ सकती है, और अगर फेयर नहीं है तो भी आ सकती है. अगर ट्रू नहीं है तो मसला किस में आएगा? वैल्यू में. और अगर फेयर नहीं है तो मसला किस में आएगा? डिस्क्लोजर में आएगा. एम आई क्लियर यहां तक? मैं बहुत बच्चों की तरह ट्रीट कर रहा हूं आपको, और मैं चाहता हूं कि आप बच्चे बच्चे बन के ही सीख लें. और अगर यही स्ट्रेंथ आखिरी दिन तक रही तो यकीन मानिए ये पेपर मुश्किल नहीं. आपको पता भी नहीं चलेगा और आप तैयारी करके वो साइड में फेंकेंगे इस पेपर. अब आपने शायद किसी ए से पढ़ा हो, बी से पढ़ा हो, सी से पढ़ा हो, डी से पढ़ा हो, शायद मुझसे ही पढ़ा हो, तो मैं अपने स्टाइल में आपको सारी बातें बता भी दूंगा, करवा भी दूंगा, सिखा भी दूंगा, प्रैक्टिस भी करवा दूंगा. बस आपने क्या देना है? साथ देना. साथ चलेंगे तो सब कुछ पॉसिबल. तो मिसस्टेटमेंट क्या है? जब मैंने एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क को फॉलो नहीं किया. मैंने एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क को फॉलो नहीं किया तो किस चीज ने जन्म ले लिया? किस चीज ने जन्म ले लिया? किस चीज ने जन्म ले लिया? मिसस्टेटमेंट ने. अच्छा, एक सवाल का जवाब दें. सवाल आया हुआ मेरे पास, ऑल दो मुझे ये सवाल पढ़ के हैरत हो रही है, मगर चले मैं आपसे पूछता हूं. गाड़ी की वैल्यू थी 8 लाख,
ओवरस्टेट करके 9 लाख दिखा दी, ये तो कंपनी के लिए फायदेमंद है ना, तो क्या मसला है? ये तो अच्छी बात नहीं है, कंपनी ने अपने एसेट बढ़ा के दिखा दिया, तो क्या प्रॉब्लम है, क्या मसला है? ये धोखा है। ओवरस्टेट करने से हम क्या दे रहे हैं? धोखा दे रहे हैं। ये प्रूडेंस के खिलाफ है, ये प्रूडेंस के खिलाफ है। शेयर होल्डर्स के साथ हम क्या कर रहे हैं? हम स्कैम कर रहे हैं, अब उनको धोखा दे रहे हैं। अब अगर किसी बंदे ने इन्वेस्टमेंट करनी हो तो वो क्या देखेगा? कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, वहां पे लिखा होगा गाड़ी है 9 लाख रुपए की, उसने कहा अच्छा लो पैसे ले लो मैं इन्वेस्ट करता हूँ, और कल को गाड़ी 9 लाख की बजाय 6 लाख की हो, 5 लाख की हो, 4 लाख की हो, या हो ही ना, तो हमने क्या किया है? उस बेचारे मासूम शेयर होल्डर की जो पैसे हमने लिए हैं उसके साथ हमने धोखा किया। ये फ्रॉड है, ये जालसाजी है, ये धोखा है। अच्छा जी, यहां तक बातें क्लियर है? अब कॉन्सेप्ट आता है मेरे पास मटीरियलिटी के। ऑल्दो, अच्छा इसका अगर आपको स्क्रीनशॉट चाहिए तो ले लें, क्योंकि ये लिखा हुआ अब मैं गायब करने वाला हूं। अगर इस लिखे हुए का स्क्रीनशॉट चाहिए तो बता दें, अदरवाइज मैं इसको गायब कर दूं। कर दो गायब। बता दें यार, ले लिया तो गायब कर दिया। अब आते हैं मटीरियलिटी की तरफ। व्हाट इज मटीरियलिटी? व्हाट इज मटीरियलिटी? अच्छा अगर फर्स्ट करें स्क्रीनशॉट नहीं भी लिया ना, तो आज की क्लास और कल की क्लास की रिकॉर्डिंग मिल जाएगी, तो रेलेवेंट जगह पे जाके पॉज करके फिर आप स्क्रीनशॉट वहां से हासिल कर सकते। तो अब क्या है मटीरियलिटी? सर इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। ये है एक मजदूर, इसके पास है 500 रुपया, और इसने इस 500 रुपये से अपने घर जाते हुए बच्चों का दूध और सुबह का नाश्ता लेके जाना। बच्चों का दूध लेना है और सुबह का क्या लेना है? नाश्ता लेना। ये जा रहा था, इसकी जेब से ये पैसे गिर गए, तो क्या इसको परेशान होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? क्या ये 500 रुपया इसके लिए कोई हैसियत रखता है या नहीं रखता? हाँ जी, क्या 500 रुपए की कोई औकात इसके लिए है या नहीं है? क्या ये बेचारा बंदा परेशान होगा या नहीं होगा? होना चाहिए परेशान, उस बंदे को परेशान होना चाहिए। उसके लिए क्या है? मटेरियल फिगर वर्सेस 1 मिलियनेयर, उसकी जेब से 500 गिर जाए, उसको कोई फर्क पड़ेगा? अगर उसकी जेब से 500 गिरता है तो क्या उसकी जेब को कोई फर्क पड़ेगा? ये 500 इसके लिए मटेरियल नहीं है। क्यों? अमाउंट तो वही है, अमाउंट भी तो सेम है, तो क्या फर्क है? एक चीज एक बंदे के लिए इंपॉर्टेंट है, वही चीज वही वैल्यू वही पैसा वही नोट दूसरे बंदे के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। व्हाई दिस पोलैरिटी? व्हाई दिस पोलैरिटी? व्हाई? क्योंकि मटीरियलिटी का फर्क, क्योंकि मटीरियलिटी का फर्क है। इस बंदे के लिए 500 रुपया अगले दिन का खाना है, इसके घर में बच्चे इंतजार कर रहे हैं कि पापा आएंगे खाना लाएंगे, पापा आएंगे दूध लाएंगे, वो गिर गया, इसके बच्चों को कोई फर्क पड़ेगा? इसके बच्चों को क्या सुकून की नींद आ चुकी होगी या आ जाएगी, मगर इसके बच्चे वो रात
जी मुझे बताइएगा, आवाज क्लियर होगी आपको? आवाज क्लियर है आपको? वॉइस के ऊपर फीडबैक चाहिए, सर में लाइट गई है तो जनरेटर ऑन होगा तो उसमें डिस्टॉर्शन आती है। हाँ जी वेलकम बैक वंस अगेन। मैं भी आपका इंतजार कर रहा था, उदास बैठा हुआ। लाइट जाती है तो नेट भी जाता है, जब लाइट आती है नेट भी आ जाता है। आवाज आ रही है क्या? आवाज क्लियर है? देखिए टाइम रखा इसलिए रात का था क्योंकि इस टाइम पे मुझे पता है ना आपको कोई मसला है ना मुझे कोई मसला है, और तो मैंने सुबह 7 बजे आके क्लास पढ़ानी है, मगर जब तक है जहाँ इस कोर्स को लेके चलते रहेंगे। अच्छा इस कोर्स में ना आपने परेशान नहीं होना कि क्लास घंटे की है, 1.5 घंटे की है, 2 घंटे की है, 4 घंटे की है, क्लास होनी चाहिए क्योंकि ये मेरे फुल डे की आखिरी क्लास है और इस पे मैंने पूरी जान लगानी है क्योंकि ऑडिट के पेपर को समेटना भी 40 दिन में अपने अंदर एक एफर्ट है और मुझे उठाना भी आपको कहां से है, स्क्रैच से। तो इस क्लास में परेशान नहीं हो रहा टाइम को लेकर क्योंकि आप कौन सा फिजिकल आए हुए, आप तो घर बैठे हुए, परेशान तो मुझे होना चाहिए जिसने रात को 2 बजे घर जाना। हाँ जी पीडीएफ के बारे में बताता हूँ, पहले कॉन्सेप्ट ले लें, सारी बातें करके जाऊंगा आपसे। और तो ये बातें मैंने ओरिएंटेशन में बकायदा की थी, बट चले कोई नहीं हम दोबारा कर लेते हैं। अच्छा जी सर मिलकर मेहनत करेंगे एंड विल क्रैक ऑडिट, पास तो आप ही को होगा। चले जी एफर्ट मिलके करेंगे, पक्की बात। आगे चलते हैं, हम लोग पढ़ रहे थे मटेरियलिटी को और हम लोगों ने ये कहा कि एक मजदूर के लिए 500 रुपया मटेरियल है मगर एक स्टेट के लिए, एक मिलियनर के लिए वही 500 रुपया मटेरियल नहीं है। और मटेरियल क्यों नहीं है? क्योंकि इसके पास बहुत सारे ऑलरेडी क्या है, पैसे, मगर इसकी तो रोजी रोटी उन्हीं 500 रुपये पे टिकी थी और इसके तो बच्चे जो भूखे बैठे हुए हैं वो उसी 500 रुपए के पीछे इसका इंतजार कर रहे थे कि पापा आएंगे और हमारे लिए दूध खाना वगैरह लेकर आएंगे। तो ये मटेरियलिटी है, इसका एक अपना स्टैंडर्ड भी है जो कि हम लोग डिटेल से पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 3 में,
मगर इसकी एप्लीकेशन हमें देखने को मिलेगी चैप्टर नंबर 14 में, जब हम लोग ऑडिट रिपोर्ट्स के सवालों को अटेम्प्ट कर रहे हो, जब हम लोग ऑडिट रिपोर्ट की क्लासों को अटेंड कर रहे हो। सर मैं एसबीएम में क्लास ले रहा हूँ, आप यकीनन लाइब्रेरी में बैठे होंगे, चले कोई बात नहीं। तो इसकी जो एप्लीकेशन है वो चैप्टर 14 में हमें देखने को मिलेगी। तो अभी के लिए मटेरियलिटी को बस इतना ध्यान में बिठा लें कि हर इंफॉर्मेशन मटेरियल नहीं होती, वो इंफॉर्मेशन मटेरियल मानी जाएगी जिसकी वजह से आप अपने डिसीजन मेकिंग, बल्कि अपनी इकोनॉमिक डिसीजन मेकिंग को इंपैक्ट कर रहे हैं। आप अपनी इकोनॉमिक डिसीजन मेकिंग को इंपैक्ट कर रहे हैं। डन। जब यहां पर आएंगे तो इस पर तसल्ली से बात करेंगे, बट अभी एजेंडा उतना लेंथी नहीं है। अभी बस आपको ये पता होना चाहिए कि मटेरियलिटी है क्या। आगे चले गाइस, चल दौड़ते आगे। अब इंडिपेंडेंस क्या है ये बात समझ आ गई है, इंडिपेंडेंस वाली लाइन समझ है, ये क्लियर है, ट्रू एंड फेयर भी समझ आता है। ट्रू क्या है, फ्री फ्रॉम एरर। फेयरनेस क्या है, जहां पे कोई बाइसनेस ना हो फाइनेंशियल्स के अंदर। अगर ट्रू नहीं है, ट्रू नहीं है तो वैल्यू में मसला आएगा, फेयर नहीं है तो उसके डिस्क्लोजर में मसला आएगा, और कंबाइन होके मैं क्या कहूंगा, ये क्या है, मटेरियल मिसस्टेटमेंट। और मटेरियलिटी क्या है ये बात अब हमें समझ आई, जो आपके डिसीजन को, जो आपके इकोनॉमिक डिसीजन को क्या कर रही हो, इन्फ्लुएंस कर रही हो। ठीक हो गया जी। चले मुझे जरा बताइए आपके ख्याल से मैनेजमेंट की क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज होनी चाहिए। मैं जरा इसको छुपा दूं ताकि आप मुझे बताएं, इसको मैं कवर करता हूं ब्लैक स्क्रीन के साथ। आपने मुझे बताना है व्हाट आर द रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ मैनेजमेंट। आपके ख्याल से मैनेजमेंट का क्या क्या रोल है इदारे में, फ्रॉड को पकड़ना, बिजनेस चलाना, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाना, और फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ट्रू एंड फेयर व्यू है या नहीं वो वेरीफाई करवाना, कंट्रोल्स लगाना, अपना काम सही से करना, कंट्रोल्स को डेवलप करना, कंट्रोल्स लगाना, कंट्रोल्स को चेक करना, फ्रॉड पकड़ना, और ऑडिटर को ऑडिट एंड के ऊपर लिख के देना कि हमने आपको सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी है, उसको कहते हैं रिटर्न रिप्रेजेंटेशन, और गोइंग कंसर्न की असेसमेंट करना, लॉ की कंप्लायंस करना। वेरी गुड वेरी गुड। और बताए छावे आप लोग, आए जरा किताब से पूछते हैं सर क्या किताब ने भी यही बातें की हैं जो कि अभी आप लोग कर रहे थे, या इसमें कोई ऐसी बात है जो कि आपके जहन में ना आई हो। फ्रॉड वाली बात जहन में आनी चाहिए थी, फाइनेंशियल्स बनाने वाली बात जहन में आनी चाहिए थी, और कंट्रोल्स वाली बात जहन में आनी चाहिए थी। ऑडिट रिलेटेड क्या ये तीनों बातें जहन में आई हैं, क्या ऑडिट रिलेटेड ये तीनों जिम्मेदारियां आपके माइंड में आई थी। उसके बाद एक ऑडिटर को एक्सेस प्रोवाइड करना, जो इंफॉर्मेशन मांग रहा है वो रेलेवेंट इंफॉर्मेशन देना, और ऑडिट एंड पे उसको क्या देना, रिटर्न रिप्रेजेंटेशन देना कि हमने आपको तमाम डाटा प्रोवाइड कर दिया है जिसकी बेस पे आपने क्या दी है, हमें ओपिनियन दी। सर ये इंटरनल कंट्रोल्स क्या होते हैं, जरा आप में से कोई मुझे बताना पसंद करेगा, व्हाट इज इंटरनल कंट्रोल। ये एक मुश्किल सा वर्ड है, कंट्रोल क्या है, क्या ये कंट्रोल, क्या है ये कंट्रोल, क्यों है ये कंट्रोल,
कंट्रोल इज कंपनी के एसओपीस, कंट्रोल इज कंपनी के एसओपीस। एक मिसाल देता हूं, अभी लाइट गई थी, क्लास डिस्कनेक्ट हो गई, सुने, अभी लाइट गई थी, क्लास क्या हो गई हमारी, डिस्कनेक्ट हो गई। इसका मतलब है कि हमारे कंट्रोल स्ट्रांग नहीं थे। इस क्लास को डिस्कनेक्ट होने से बचाने के लिए हमें क्या करना चाहिए था, बताना पसंद करेंगे? यूपीएस का बैकअप होता, एक जोन की तरह की डिवाइस बैकअप पे पड़ी होती, जनरेटर फॉरवर्ड से चल जाता, मोबाइल डाटा को इस्तेमाल किया जा सकता था। तो ये क्या है, कंट्रोल्स जो कि इस वक्त हमने लगाए नहीं, मगर अगर ये लगाते तो हमारी क्लास डिस्कनेक्ट होने से बच जाती। मगर पाकिस्तान का मसला ये है ना कि लाइट कभी भी जाती है, कभी भी आ जाती है, तो जो दो मिनट वाला चक्कर है वो तो कहीं से दूर दूर से भी नहीं आता। तो बेसिकली कंट्रोल्स मींस वो एसओपीस जो के मिसस्टेटमेंट यानी के एरर यानी के फ्रॉड को होने से रोकते हैं, एरर को होने से रोकते हैं और फ्रॉड को होने से रोकते हैं, वो क्या कहलाते हैं, इंटरनल कंट्रोल्स। चले, एक कंपनी का कंट्रोल सिस्टम बहुत स्ट्रॉन्ग है, क्या फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अंदर मिस स्टेटमेंट कम होगी या ज्यादा होगी, जल्दी बता दे। कंट्रोल्स तूफानी लगे हुए हैं, बेहतरीन कंट्रोल्स हैं, मिस स्टेटमेंट कम है ज्यादा है, एरर्स कम होंगे ज्यादा होंगे, फ्रॉड कम होगा ज्यादा होगा, डेफिनेटली रिस्क ऑफ मिस स्टेटमेंट गिरेगा, कम होगा। और अगर कंट्रोल्स फॉलिंग लगे हुए तो क्या रिस्क ऑफ मिसस्टेटमेंट ज्यादा है कम है? अगर कंट्रोल लगे फॉलिंग हुए तो ज्यादा होगा, वहां पे ज्यादा होगा, बेहतरीन हो गया सर, बेहतरीन हो गया, छा गए आप लोग। चले, अब मुझे आपने बताना है ऑडिट के फायदे, ऑडिट के फायदे बता दें। मैंने पेन रख दी है, अब मैं, अच्छा एसओपी क्या है, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर, कंपनी कैसे चलेगी। चले, मुझे आपने ऑडिट के फायदे बताने हैं, एंड योर टाइम स्टार्ट्स नाउ, जल्दी से बता दें ऑडिट के फायदे। स्टेटमेंट मिल जाती है, क्रेडिबिलिटी बढ़ जाती है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट स्टूडेंट फेल यू है या नहीं वो पता चल जाता है, बैंक लोन देने में आसानी करता है, मैनेजमेंट का पता चलता है कि उन्होंने अपनी ड्यूटीज निभाई है या नहीं निभाई, ज्यादा रिलायबल चीजें आ जाती हैं, लीगल रिक्वायरमेंट फुलफिल हो जाती है, कंट्रोल्स पे फीडबैक मिल जाता है, लॉ की कंप्लायंस पता चल जाती है, एरर्स हमें जल्दी आइडेंटिफाई हो जाते हैं, लोग हमारी कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं, लोग हमें अच्छा समझते हैं तो कंपनी में क्या करेंगे, इन्वेस्टमेंट करेंगे, मैनेजमेंट कंट्रोल्स को बेहतर बना सकती है, मैनेजमेंट की या कंपनी की इमेज अच्छी होती है। छा गए आप लोग, आपको मैं दिखाता हूँ किताब ने क्या बातें की हैं, क्या किताब ने यही बातें की हैं, क्या किताब ने यही बातें की हैं जो कि आप लोगों ने अभी की हैं। परफॉर्मेंस बेहतर होती है, रिस्क कम हो जाता है, कंट्रोल्स के ऊपर रिलायंस आ जाती है, कंपनी की ड्यूटीज पता चल जाती हैं, कंट्रोल्स के ऊपर फीडबैक मिल जाता है, हम ऑडिट एंड पे मैनेजमेंट से लेटर ले लेते हैं कि भाई तुम्हारे कंट्रोल्स में क्या क्या मसले मसाइल है, तो कंट्रोल्स में जो फीडबैक है वो ऐसे मिलता है, क्रेडिबिलिटी ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पता चल जाती है। चले, ये तो गुड हो गया। मुझे ये बताए, अगर एक कंपनी ऑडिट करवाती है तो क्या ऑडिट करवाने से उसको कोई परेशानियों का सामना भी करना पड़ता है, या ऑडिट में क्या क्या डिसएडवांटेजेस है, क्या क्या मसले आ सकते हैं ऑडिट करवाने में, पैसे देने पड़ते हैं, कॉस्टली होता है और टाइम टेकिंग होता है, मैनेजमेंट बार बार डिस्टर्ब होती है, महंगा है,
ऑडिटर बार बार आके तंग करता है कि मुझे ये इंफॉर्मेशन चाहिए, वो चाहिए, फला फला चीजें दो, कॉस्टली है, अपनी इंफॉर्मेशन शेयर करनी पड़ जाती है, कंक्लूसिव नहीं है, 100% अश्योरेंस नहीं देते, हम 100% चीजें वेरीफाई भी नहीं कर पाते। हम लोग किस पे काम करते हैं, हम लोग किस पे काम करते हैं, सैम्पलिंग पे काम करते हैं, एस्टिमेट्स के ऊपर यूज, एस्टिमेट्स यूज हो रहे होते हैं, इनसाइड इंफॉर्मेशन पता चल जाती है, और मैनेजमेंट की बार बार मिन्नतें करनी पड़ती हैं, लॉट्स ऑफ जजमेंट इज इन्वॉल्व। ठीक है, वेरी गुड। हमें एब्सोल्यूट अश्योरेंस नहीं मिलती, रीजनेबल अश्योरेंस मिलती है। ये क्या है, इसके ऊपर भी बात करते हैं। फ्रॉड पकड़े जाते हैं, नहीं। ऑडिट का सबसे बड़ा मसला ये है कि आप इतनी आसानी से फ्रॉड या फ्रॉडियर तक नहीं पहुंच पाते। मैनेजमेंट को इंफॉर्मेशन बार बार उनसे देनी पड़ती है, एक्सपेक्टेशन गैप है। ठीक है, अब अगर मैं आपको दिखाऊं तो आखिरी लाइन को छोड़ के मुझे बताइए, क्या किसी लाइन में कोई मसला है आपको? आखिरी लाइन को छोड़ के, आखिरी लाइन को छोड़ के क्या ऊपर वाले किसी बात में कोई मसला है? एक दफा पढ़ लें, कॉस्ट, डिसरप्शन, एस्टीमेट्स, जजमेंटल, फ्रॉड वाली बात, सैम्पलिंग वाली बात, कंट्रोल्स को ब्रीच करने वाली बात, आखिरी लाइन को छोड़ के अगर कोई प्रॉब्लम है तो मुझे बताइए। आखिरी लाइन को छोड़ के कोई मसला है तो बता दें। क्लास शुरू हुए, 1 घंटा हो गया, और बीच में शायद 10 मिनट का मसला नेट का आया। सेकंड लास्ट पॉइंट, अच्छा जी ठीक है, मैंने नोट कर लिया। और एस्टिमेट्स वाला पॉइंट, ठीक है मैंने नोट कर लिया। और कोई सवाल, कोई और सवाल इस पूरी स्लाइड में से? चले, मुझे ये बताइए क्या IAS 16 पक्का करके बताता है कि लैंड के लिए या बिल्डिंग के लिए या किसी भी और फर्नीचर के लिए, मशीनरी के लिए तुमने परसेंटेज मेथड कौन सा इस्तेमाल करना है? या वहां पे मैनेजमेंट एस्टिमेट लगाती है कि इसको 10%, इस पर स्ट्रेट लाइन, इस पर WDV, इस पर 12%, ऐसे ही है। तो जो आपकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनती हैं वो एस्टिमेट्स में नहीं होती, जो आपने फाइनेंशियल्स बनाए हैं क्या वो भी एस्टिमेट्स की फिगर पे नहीं बने होते? ऐसा ही है। तो अगर ऑडिट होगा तो एस्टिमेट्स को क्या मैं किसी फ्रेमवर्क के ऊपर रख के मेजर कर सकता हूं? क्या एस्टिमेट्स को मैं किसी फ्रेमवर्क के ऊपर रख के मेजर कर सकता हूं? नहीं। तो उसके लिए भी मुझे क्या यूज करने पड़ेंगे, एस्टिमेट्स। फ्रॉड, फ्रॉडिये को ऑडिटर पकड़ के जेल सजा तो नहीं दिलवाता, ये काम किसका है? मैनेजमेंट का काम है। अच्छा, वो कहता है कंपनी के कंट्रोल्स कितने ही स्ट्रॉन्ग क्यों ना हो जाए, कंपनी के कंट्रोल्स कितने ही स्ट्रॉन्ग क्यों ना हो जाए, स्टिल हमेशा चांस रहता है कि कोई ना कोई गड़बड़ हो सकती है। भाई हमारे पास जनरेटर का बैकअप भी हो, यूपीएस भी हो, डिवाइस भी हो, सब कुछ हो, स्टिल एक चांस है कि क्लास ना हो पाए। क्या मैं ना आया हूं, लैपटॉप में चार्जिंग ना हो, तो मसले तो है। अच्छा, आखिरी लाइन सुनिएगा, इस लाइन पे अक्सर बच्चे काफी कंफ्यूज होते हैं, तो मैं इसको जरा पहले हाईलाइट कर लूं। मुझे ये बताइए क्या एक ऑडिटर 12 के 12 महीने कंपनी में रहता है या ईयर एंड पे आता है और 3-4 महीनों के लिए रहता है? क्या 12 महीने अवेलेबल होता है या नहीं? क्या 12 महीने होता है या 3 से 4 महीने होता है? बस ये बता दें, 12 लिखते हैं या 3 से 4 लिखते हैं, कोई डिपेंड नहीं है। या 12 लिखे या 3 से 4 लिखे हैं, फुल ईयर के लिए अपॉइंट होता है, मगर काम करने के लिए कब आता है? ईयर एंड पे। अच्छा, इसका मतलब है कि एक अगर ऑडिटर ईयर एंड पे आता है
कंपनी वाले कहते हैं कि सर ये हमने ना एसी परचेज किया था। ऑर्डर कहता है अच्छा दिखाओ मुझे कहाँ एसी, ले के चलो मुझे उस एसी के पास। कंपनी वाले कहते हैं अच्छा चला, कंपनी वाले दिखाते हैं वो देखो वो लगा हुआ एसी। ऑर्डर कहता है लगा तो हुआ है तो समझे दया, इसका मतलब है कि इन्होंने एसी खरीदा होगा तभी एसी इनकी दीवार पे लगा हुआ है। तो मैक्सिमम वो क्या करेगा, वो कहेगा यार एक काम करो मुझे इसकी इनवॉइस ला दो, मैं टिक लगा देता हूँ कि हाँ तुमने एसी परचेज किया। अब जब वो इनवॉइस उसके हाथ में आएगी तो वो इनवॉइस को देख के बड़ा खुश होगा, क्यों, उसको क्या मिल गया है एविडेंस। वो इनवॉइस चीख चीख के कह रही होगी कि इन्होंने ये एसी इस साल में बाय किया है। वो इनवॉइस चीख चीख के कह रही होगी कि इन्होंने ये साल में ये एसी बाय किया है। ये एविडेंस कंक्लूसिव है। ये एविडेंस क्या है, ये एविडेंस उसको मानने पर मजबूर कर रहा है कि तुम्हें मानना पड़ेगा ये एसेट कंपनी का। क्यों, तुम्हारे हाथ में क्या है, कंपनी के नाम पे इशू की गई इनवॉइस और दीवार पे क्या लगा है वो एसी। दूसरी तरफ एक ऑडिटर पूरा साल कंपनी में बैठे, पूरे साल की ट्रांजैक्शंस देख रहा हो और वो एसी भी उसी के टाइम पे आया हो। जब आया तो उसने पूछा हो कि भाई एसी क्यों मंगवाया है, फिर वो एसी उसके सामने इंस्टॉल हुआ हो, कंपनी ने उसके सामने पैसे पे किए हो, तो ये चीज क्या है, ज्यादा कंक्लूसिव है। मगर वो जो रसीद थी वो उसको मानने पे मजबूर कर रही थी, दैट वाज परवेसिव। मगर जब वो खुद बैठ के इंस्टॉलेशन करवाएगा, पेमेंट उसके सामने होगी, तो ये क्या है, ज्यादा कंक्लूसिव। तो पूरे ऑडिट में जो हमें एविडेंस मिलता है वो हमें मानने पर मजबूर कर रहा होता है, वो हमें मानने पर मजबूर कर रहा होता है, हमें परसुएड कर रहा होता है, बट कंक्लूसिव नहीं है। क्यों, क्योंकि हम आते हैं 3 से 4 महीने के लिए और कंपनी में ट्रांजैक्शन होती हैं पूरे 12 महीने के लिए। ये लाइन समझ आ गई है, ये लाइन क्लियर है। चले एक काम करते हैं, ब्रेक करते हैं, 10 मिनट की ब्रेक है और उसके बाद अश्योरेंस के ऊपर बात करते हैं, ठीक है। 10 मिनट की ब्रेक करते हैं, आप लोग भी जरा पानी शानी पी लें, वापस आए फिर हम अश्योरेंस के ऊपर बात करते हैं। लेट्स टेक अ ब्रेक। और इस ब्रेक में मैं आपके किसी भी सवाल को आंसर नहीं करूंगा क्योंकि ये ब्रेक है।
मुझे बताइएगा, वॉइस स्क्रीन और कैमरा क्लियर? मुझे वॉइस स्क्रीन और कैमरे के ऊपर फीडबैक चाहिए। अच्छा सर, जल्दी बता दें, प्यारा सा फीडबैक दे दें, अच्छे बच्चों की तरह। अभी तक मजा आ रहा है? अभी तक जितना किया दिमाग में जा रहा है? सर आप जूम यूज नहीं कर रहे? हुसैन भाई मसला ये है कि इस वक्त जो लाइसेंस है, जो इस वक्त ऑडियंस बैठी हुई ना हमारे पास वेबिनार पे, वो अल्हम्दुलिल्लाह 480 समथिंग है, और जूम की मैक्सिमम कैपेसिटी होती है 100, तो मैं चाहते हुए भी जूम यूज नहीं कर सकता। और जूम पे एक और मसला है वॉइस वाला, ये क्लास होती है वन गो पे करने वाली, जिसमें आप अगर खामोश रहेंगे तो सबका फायदा होगा। मतलब खामोश में बता दिया है कि वॉइस में नहीं, टाइप करके सवाल अपने भेजते जाए, तो ये इसलिए। चलो जी, हमने ऑडिट्स को समझा, अब हम समझते हैं अश्योरेंस। तसल्ली के साथ सुनिएगा, ये आज का हमारा आखिरी टॉपिक, अश्योरेंस हमारा आज का आखिरी टॉपिक है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि हमने कितना पढ़ा है। 9:30 तक चलेगी, 25 मिनट की क्लास और, 9:30 या 9:40 तक खत्म हो जाएगी। ओके सर, अश्योरेंस होती है तीन तरह की। अश्योरेंस होती है तीन तरह की, एक जो बस नाम की है और किसी काम की नहीं है, वो कौन सी है? एब्सोल्यूट अश्योरेंस। एक रीजनेबल अश्योरेंस, और उसके बाद कौन सी होती है? लिमिटेड अश्योरेंस। तो प्यारे बच्चों, अश्योरेंस के कितने टाइप्स हैं जरा मुझे बताइएगा, अश्योरेंस के कितने टाइप्स हैं? तीन। अब मुझे ये बताइएगा, अश्योरेंस की वाकई में कितनी टाइप्स हैं, जो कि हम ऑडिट के पर्सपेक्टिव से देखते हैं? वो दो, एक एब्सोल्यूट जो कि कभी भी प्रोवाइड हम लोग नहीं करते, एक रीजनेबल जो कि कौन प्रोवाइड करता है? ऑडिटर। और एक लिमिटेड, ये कौन प्रोवाइड करता है पता है? ये प्रोवाइड करता है रिव्यूअर, ये प्रोवाइड करता है रिव्यूअर। यहां पे अक्सर बच्चों के ना कॉन्सेप्ट हिले हुए होते हैं, तो आपने पहले मेरी पूरी बात सुननी है, समझनी है, अंडरस्टैंड करनी है, फिर अगर कोई सवाल हो तो पूछना। तो पहले तसल्ली से मेरी बात सुन ले, मुझे पता है आपका अंदर का ऑडिटर बोलेगा हाँ हाँ मैंने ये क्लास में पढ़ा था, मुझे आता है मुझे आता है मुझे आता है, यकीन मानिए नहीं आता। पहले सुन ले, फर्ज करें आपके घर रिश्ते वाले आते हैं, कौन आया? रिश्ते वाले, और आपके रिश्ते के लिए आए हैं, आपके रिश्ते के लिए आए हैं, तो आपसे अगर आपके मुताबिक सवाल जवाब करेंगे तो क्या आप उनको एब्सोल्यूट अश्योरेंस देंगे, रीजनेबल अश्योरेंस देंगे, या लिमिटेड अश्योरेंस देंगे? सर अल्लाह आपकी जुबान मुबारक करे, सर आज का तो कोई भी नहीं आ रहा, सर रात को नींद नहीं आएगी अब जी। चले वापस आते हैं, आपसे अगर आपके मुताबिक ही सवाल किए जाए तो क्या आप अपने बारे में 100% चीजें जानते हैं? क्या आप अपने बारे में 100% चीजें जानते हैं? तो क्या आप उनको अपने बारे में सब कुछ सही से बता सकते हैं? क्या आप उनको अपने बारे में सब कुछ सही से बता सकते हैं?
ये वाली अश्योरेंस जो कि आप देंगे अपने बारे में, वो क्या कहलाएगी? वो कौन सी अश्योरेंस होती है? एक अश्योरेंस जो कि आप अपने बारे में दे रहे हैं, वो अश्योरेंस कौन सी कहलाएगी? एब्सोल्यूट अश्योरेंस। वो अश्योरेंस कौन सी होगी वो बता दो, एब्सोल्यूट अश्योरेंस। यही सवाल अगर आपसे किया जाए, मगर इस दफा आपके बारे में नहीं है, आपके बड़े भाई के बारे में, तो बड़े भाई को आप 100% तो नहीं जानते होंगे, बड़े भाई को आप जानते होंगे 70% से लेके 80% तक, 90% तक। तो अब मुझे बताइए, उसको कौन सी अश्योरेंस देंगे, उसके मुताबिक आप रिश्ते वालों को कौन सी अश्योरेंस दे रहे होंगे, एब्सोल्यूट, रीजनेबल या मॉडरेट। वहां पर हम देंगे रीजनेबल अश्योरेंस, क्योंकि आप अपने भाई के बारे में 100% से कम जानते हैं। यही सवाल अगर आपसे किया जाए आपके कजन के बारे में जो कि दूर रहता है, सेम सवाल कजन के बारे में किया जा रहा है कि तुम्हारा कजन कैसा है, उसके बारे में मुझे प्लस माइनस बताओ। तो अब जरा मुझे बताइए, अपने कजन को आप जानते होंगे 30%, 40%, तो उस केस में अश्योरेंस कौन सी बन जाएगी, उस केस में अश्योरेंस कौन सी बनेगी, विड्रॉल ही करेंगे, उस केस में अश्योरेंस कौन सी बन जाएगी, लिमिटेड अश्योरेंस बन जाएगी, उस केस में लिमिटेड अश्योरेंस बन जाएगी। फर्क समझ आया? एक तरफ हम कह रहे हैं 100%, एक तरफ हम कह रहे हैं 70, 80, 90%, एक तरफ हम कह रहे हैं 30 से 40, 45, 50%। तो काम की ये दो ही है, रीजनेबल और लिमिटेड। रीजनेबल फॉलो की जाती है ऑडिट में, और लिमिटेड कहां पे दी जाएगी, रिव्यू में। रिव्यू क्या है? रिव्यू इज बेसिकली ऑडिट की छोटी बहन, लिख लें, रिव्यू है ऑडिट की छोटी बहन। रिव्यू कौन है? ऑडिट की नन्ही मुन्नी सी बहन। यानी कि इसके अंदर काम कम करना है और अश्योरेंस भी हमने थोड़ी देनी है, मगर रीजनेबल में काफी हद तक काम भी करना है और काफी हद तक अच्छी अश्योरेंस भी देनी है, जिसकी मिसाल क्या है, ऑडिट। और एब्सोल्यूट में सारा काम भी करना है और सारी अश्योरेंस भी देनी है, जो कि ऑडिट में पॉसिबल नहीं। अब इसकी डेफिनेशन की तरफ चलते हैं। व्हाट इज रीजनेबल अश्योरेंस? वो कहते हैं हाई लेवल ऑफ अश्योरेंस, मगर ये एब्सोल्यूट नहीं है, हाई है, देखिए हाई है ना, 70, 80, 90 हाई लेवल पे है, मगर 100 वाली एब्सोल्यूट तो नहीं है। कौन दे रहा है? प्रैक्टिशनर। और ये पॉजिटिव फॉर्म में होती है। अब अल्लाह करे आप मेरी अगली बात समझ जाए, ये किस फॉर्म में होती है, ये किस फॉर्म में होती है, मैं कुछ पूछ रहा हूं आपसे, ये किस फॉर्म में होती है, ये किस फॉर्म में होती है, पॉजिटिव फॉर्म में होती है। अब इस पॉजिटिव फॉर्म का मतलब क्या है? क्या पॉजिटिव फॉर्म का हमेशा यही मतलब है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट स्टूडेंट फेयर व्यू दे रही? क्या इस पॉजिटिव फॉर्म का हरगिज मतलब यही है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो है वो प्रूवन फेयर वैल्यू दे रही है? क्या हरगिज मतलब यही है? नहीं, इसका हरगिज मतलब ये नहीं, इसका हरगिज मतलब ये नहीं है कि हमेशा फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रूवन फेयर वैल्यू दे रही। जब हम कहते हैं ना पॉजिटिव फॉर्म,
इसका मतलब ये है कि हमने घुमा फिरा के कोई बात नहीं की, हमने घुमा फिरा के कोई बात नहीं की, हमने मुंह पे बताना है कि तुम्हारे अकाउंट स्टूडेंट फेयर व्यू दे रहे हैं या नहीं दे रहे। इन आवर ओपिनियन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आर ट्रू एंड फेयर। क्या इस एग्जाम्पल में आपको कोई घुमाई फिराई बात, कोई डिप्लोमेटिक बात नजर आ रही है, या वो स्ट्रेट फॉरवर्ड होके कह रहा है कि तुम्हारे अकाउंट ट्रू एंड फेयर व्यू दे रहे हैं? वो बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्डली बात कर रहा है कि दे रहे हैं या नहीं दे रहे। और अगर ना दे रहे होते तो लिखा था कि इन आवर ओपिनियन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आर नॉट गिविंग ट्रू एंड फेयर व्यू। तो ये भी एश्योरेंस क्या है, ये भी कौन सी है? पॉजिटिव फॉर्म। ये भी कौन सी है? पॉजिटिव फॉर्म। मैं रिपीट कर रहा हूं, पॉजिटिव फॉर्म का हरगिज ये मतलब नहीं है कि हमेशा फाइनेंशियल स्टेटमेंट सच्चे बने हुए हैं, ट्रू एंड फेयर व्यू दे रहे हैं। इसका मतलब ये है कि हम डायरेक्ट बात कर रहे हैं, हम घुमा फिरा के कोई डिप्लोमेटिक, कोई सियासी, कोई इनडायरेक्ट स्टेटमेंट का इस्तेमाल नहीं कर रहे। इसको मैं प्यार से कहता होता हूं अपने नॉर्मल क्लास में, सीधी बात नो बकवास। एक भाई ने बता ही दिया, सीधी बात नो बकवास। वर्सेस वर्सेस लिमिटेड। अब अगर आपसे पूछा गया था कि यार मुझे बताओ तुम्हारा कजन कैसा है, तो क्या आप खुल के कह सकते हैं कि मेरा कजन ट्रू एंड फेयर व्यू दे रहा है या मेरा कजन ट्रू एंड फेयर व्यू नहीं दे रहा? क्या इतना जिगरा रखते हैं कि अपने कजन के बारे में, जिसको आप जानते ही बहुत कम है, एक पॉजिटिव स्टेटमेंट पास करें कि मेरा कजन अच्छा बच्चा है या मेरा कजन अच्छा बच्चा नहीं है? क्या ये पॉसिबल है? भाई के साथ तो ये पॉसिबल थी, मगर क्या कजन के साथ ये पॉसिबल है? नहीं, फुफो क्लैश करेगी, फुफो आ जाएगी बीच में। अब हमारी स्टेटमेंट बदल जाएगी, अब हमारी स्टेटमेंट बदल जाएगी। अब स्टेटमेंट क्या होगी सुनिएगा, हमारी स्टेटमेंट ये होगी, मेरा ना गला बहुत दर्द है, इतना दर्द कर रहा है कि आप शायद सोच भी नहीं सकते। खैर, स्टेटमेंट ये बनेगी, मुझे नहीं लगता, ये जरा मेरे साथ साथ रिपीट करनी स्टेटमेंट, मुझे नहीं लगता, मुझे नहीं लगता कि मेरे कजन में कोई ऐसी खराबी है जिसकी वजह से मैं ये कहूं कि मेरा कजन ट्रू एंड फेयर व्यू नहीं देता। मुझे नहीं लगता कि मेरे कजन में कोई ऐसी खराबी है जिसकी वजह से मैं ये कहूं कि मेरा कजन ट्रू एंड फेयर व्यू नहीं देता। क्या ये मैंने घुमा फिर आगे बात बोली है या सीधी बात नो बकवास की है या मैंने वाक्य में बकवास की है? क्या ये डायरेक्ट स्टेटमेंट है या इनडायरेक्ट स्टेटमेंट है? वो था सीधी बात नो बकवास, मगर यहां पे मैं सीधी बात कर रहा हूं, नहीं मैं डेमोक्रेसी खेल रहा हूं, ये मैं घुमा फिरा के बात कर रहा हूं। मुझे लगता है मेरे कजन में ऐसे कोई मसला नहीं है जिसकी वजह से मैं कह दूं कि मेरा कजन ट्रू एंड फेयर व्यू नहीं दे रहा। अब अगर कल को कजन में कोई फॉल्ट नजर ना आए, कल को कजन में कोई फॉल्ट नजर नहीं आता, तो आप बड़े खुश होंगे। देखा मैंने कहा था ना कि मुझे लग रहा था कि इसमें कोई मसला नहीं है, और अगर कल को कजन में कोई फॉल्ट निकल आया तो आप क्या कहेंगे? मैंने तो पहले ही कहा था कि हो भी सकता है फॉल्ट और नहीं भी हो सकता, मैंने तो पहले ही कहा था कि फॉल्ट हो भी सकता है और फॉल्ट नहीं भी हो सकता। तो यहां पर आपने एक डिप्लोमेटिक बात कर, ये है लिमिटेड अश्योरेंस, और वो पॉजिटिव फॉर्म में थी, वो पॉजिटिव फॉर्म में थी, तो ये कौन से फॉर्म में होगी? नेगेटिव फॉर्म में। वो पॉजिटिव फॉर्म में थी, ये नेगेटिव फॉर्म में। क्यों? इसकी जो टोन है, इसकी जो टोन है वो क्या है? इनडायरेक्ट टोन।
उसकी टोन है वो इनडायरेक्ट है, मगर रीजनेबल की टोन क्या थी? डायरेक्ट। तो ये नेगेटिव फॉर्म में है, ये नेगेटिव फॉर्म में है। अब इसकी अंग्रेजी करते हैं, बेस्ड ऑन आवर रिव्यू नथिंग हैज कम टू आवर अटेंशन। रिव्यू के दौरान कुछ भी मेरे नजदीक ऐसा नहीं आया विच कॉजेस मी टू बिलीव, जिसने मुझे ये मानने पर मजबूर किया हो कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ट्रू एंड फेयर व्यू नहीं दे रहे, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ट्रू एंड फेयर व्यू प्रोवाइड नहीं कर रहे। इसका मतलब क्या है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ट्रू एंड फेयर व्यू दे भी सकते हैं और नहीं भी दे सकते, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ट्रू एंड फेयर व्यू दे भी सकते हैं और नहीं भी दे सकते। ये ऐसा ही है कि आप मेरे पास अपना टेस्ट लेकर आए और मेरे पास खुला टाइम हो और तीन सवाल हो या चले चार सवाल हो, तो मैं तसल्ली के साथ एक एक लाइन पढ़ के एक एक वर्ड पढ़ के आपके तमाम सवालों का जवाब दूं। ये कौन सी अश्योरेंस होगी, पॉजिटिव, नेगेटिव या एब्सोल्यूट? पॉजिटिव होगी, नेगेटिव होगी या एब्सोल्यूट होगी? मेरे पास खुला टाइम है और मैं एक एक वर्ड तसल्ली के साथ पढ़ के, सुकून के साथ आपके आंसर को देख के, आपकी ड्राफ्टिंग को देख के तसल्ली बख्श, ये एब्सोल्यूट है, ये एब्सोल्यूट। इसमें मैं ये कहूंगा कि तुम्हारा टेस्ट कितने परसेंट ठीक है, कितने परसेंट खराब है, मैं तुम्हें बकायदा नंबर देके भेजूंगा। वर्सेस आप मेरे पास आए, चार सवाल हैं, तीन को चेक करने का मेरे पास टाइम है, मगर एक सवाल ऐसा जिसको चेक करने का मेरे पास टाइम नहीं है। तो चार के चार सवाल में चेक नहीं कर रहा, चार का तीन चेक कर रहा हूं, यानी कि 75% काम कर रहा हूं। रीजनेबल है, एब्सोल्यूट है या लिमिटेड है? ये रीजनेबल हो गई है। छा गए गुरु, ओ गुरु छा गए, गुरु कह रहे हैं रीजनेबल है, गुरु कह रहे हैं पॉजिटिव है। वो क्या होता है, आप लोगों ने सही गेस किया। वर्सेस बस वो भाई लिमिटेड वाले भाई कौन आ गए, महम लिमिटेड नहीं है बेटा, क्या हो गया, ये लिमिटेड नहीं है, ये रीजनेबल है। चार में से तीन सवाल चेक किए मैंने, मेरी सारी खुशी आपके लिमिटेड ने गायब कर दी है। अच्छा, चार में से एक सवाल गलत हो, तीन सवाल ठीक हो, और चार में से मैंने एक ही सवाल चेक किया, तीन को चेक नहीं किया, तो क्या मैं कह दूं कि सारे सवाल ठीक है? चार में से नहीं, क्या मैं कह दूं कि सारे सवाल गलत है? नहीं। तो मैं क्या स्टेटमेंट दूंगा, बाकी सवाल ठीक हो भी सकते हैं और ठीक नहीं भी हो सकते। जितना मैंने मोटा मोटा देखा है, बस मुझे लगता है कि कोई गलती हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती। तो ये कौन सी होगी अश्योरेंस, ये वाली अश्योरेंस कौन सी है? ये नेगेटिव है, ये लिमिटेड। अच्छा, चार सवाल आए, मैंने तीन को चेक किया और तीनों ही गलत थे, मैं कौन सी अश्योरेंस दूंगा? चार सवाल आए, तीन को चेक किया, तीनों ही गलत है। चार सवाल है, मैं रिपीट कर रहा हूं, चार सवाल आए, तीन को चेक किया और तीनों ही गलत निकले, ये रीजनेबल है या एब्सोल्यूट है? पहले मुझे ये बताएं, सॉरी लिमिटेड है या रीजनेबल है? पहले मुझे सिर्फ इतना जवाब दे, लिमिटेड है या रीजनेबल है? ये रीजनेबल है। पॉजिटिव फॉर्म में है या नेगेटिव फॉर्म में है, बस ये बता दो, फिंगर्स क्रॉस्ड आप लोग सही बताते हैं या नहीं बताते हैं। एक ने गलत बताया, सईदा साजिद, और बताएं बताएं बताएं, बताएं, रुकना नहीं है, अपना जवाब मुझे भेजना है। दो ने गलत बताया, अब्दुल्ला उमर, दो लोगों ने गलत बताया, दो लोग कह रहे हैं नेगेटिव। भाई रुक जाए, नेगेटिव नहीं है, मैंने भी आपसे क्या कहा था,
पॉजिटिव फॉर्म का हरगज मतलब ये नहीं है कि हमेशा ट्रू एंड फेयर व्यू दे रहा है। पॉजिटिव फॉर्म इज कि मैं घुमा फिरा के बात नहीं कर रहा। तो अब्दुल्ला उमर और ऊपर एक खातून थी, उनका नाम पता नहीं क्या था, सईदा समथिंग था। तो यहाँ पे जब चार में से तीन सवाल ही गलत है तो मैं मुंह पे कहूंगा ना कि यार तुम्हारे जो टेस्ट है वो ट्रू एंड फेयर व्यू नहीं दे रहा। इसमें मैं कोई घुमा फिरा के बात तो करने वाला नहीं हूं, तो ये रीजनेबल अश्योरेंस है। और ये किस फॉर्म में है आप मुझे आप दोनों बताएंगे, ये कौन सी फॉर्म है, ये कौन